गाइस मैं आज लेके आया हूँ बहुत ही अमेजिंग पुलिस कार। सारी की सारी पुलिस कार्स हैं। सबसे पहले ये देखो, ये है एक पुलिस कार जिसमें हमें चारों तरफ पुलिस की बैचिंग देखने को मिलती है और उनके व्हील्स, इनमें तो लाइट्स भी जलती है। नीचे से अगर हम देखें तो यहाँ पर हमें बैटरी कंपार्टमेंट देखने को मिलता है और स्टार्ट बटन। ये देखो गाइस, इनके व्हील्स में क्या अमेजिंग लाइट्स चल रही हैं। वाह। इसके अलावा हम देखें तो यहाँ पर हमें एक और पुलिस कार मिलती है जो कि काफ़ी हैवी पुलिस कार है। ये देखो इसके व्हील्स, ये हैं इसके फ्रंट और बैक व्हील्स। इनमें हमें एक एक्स्ट्रा व्हील यहाँ पर देखने को मिलता है। नीचे से यहाँ पर रोटेटर और स्टार्ट बटन। ये देखो इसकी सायरन लाइट। वाह। इसके अलावा हम देखें यहाँ पर हमें मिलती है एक पुलिस कार। ये है हमारी इनोवा कार। यहाँ पर लिखा हुआ है इनोवा। ये है हमारी इनोवा क्रिस्टा कार, है ना जबरदस्त। इसके अलावा हम देखते हैं हमें यहाँ पर ब्लैक कलर की भी एक पुलिस कार देखने को मिलती है। यहाँ पर इमरजेंसी नंबर 911 लिखा हुआ है। ये है हमारी एक फॉर्च्यूनर कार। ये है फॉर्च्यूनर कार, ये है इनोवा कार। इसके अलावा हम देखते हैं तो यहाँ पर हमें एक सेडान कार भी देखने को मिलती है जो कि पुलिस कार काफ़ी ज़बरदस्त है। इसके डोर्स को हम ओपन कर सकते हैं। अंदर हमें वाइट कलर का इंटीरियर देखने को मिलता है। इसके अलावा हमारे पास एक डाई कास्ट मॉडल है पुलिस का। ये देखो, ये है पुलिस कार और ये है BMW का X5 मॉडल। इसके व्हील्स भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग हैं। इस कार के डोर्स को ओपन करते ही इसमें सायरन बजने लगता है। ये देखो गाइस, कितनी अमेजिंग पुलिस कार है ये। वाह। इसके अलावा अगर हम देखें तो हमारे पास है, ये देखो पुलिस कार, वो भी स्पोर्ट्स कार। यहां पर स्टार्ट बटन भी है। नाइस। ये देखो सेम टू सेम हमारे पास एक और है, ये भी है पुलिस कार। इसके अलावा हम देखें तो हमें यहाँ पर पुलिस की ऑफ रोड व्हीकल भी देखने को मिलती है। यहाँ पर पुलिस की बैजिंग, ये है पुलिस की ओपन कार और इसके व्हील्स देखो कितने ज़्यादा चौड़े हैं और ये है हमारी ऑफ रोड व्हीकल। इसके अलावा हमारे पास एक और पुलिस का ऑफ रोड व्हीकल का मॉडल है। ये देखो ऑफ रोड व्हीकल, काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग व्हील्स हैं इसके। वाह। इसके अलावा हम देखें तो हमें यहाँ पर एक पुलिस कार का मॉडल भी देखने को मिलता है, बहुत ही अमेजिंग। यहाँ बैटरी कंपार्टमेंट और स्टार्ट बटन, है ना मस्त। इसके अलावा हमारे पास है, ये देखो, ये भी पुलिस वैन, पुलिस वैन, पुलिस वैन, पुलिस वैन। काफी एडवांस्ड पुलिस वैन लग रही है ये देखो इसके व्हील्स, है ना मस्त। गाइस वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस पर एक लाइक जरूर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे हमारी और कार्स के कलेक्शन, ट्रक, ऑटो रिक्शा, गाड़ी, बस, सबके कलेक्शन हम एक एक करके देखेंगे। तो फटाफट से सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए इस वीडियो को।